Why Media Group? The fastest growing media group in North America. एक ट्रैजिक क्रैश में 3 लोगों की हुई मौत एज कोस्ट गार्ड हेलीकॉप्टर गोज डाउन इन गुजरात पोरबंदर। एक दुख भरा हादसा हुआ गुजरात के पोरबंदर में जब इंडियन कोस्ट गार्ड का एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर लैंडिंग के दौरान क्रैश हो गया। ये क्रैश एक रूटीन ट्रेनिंग मिशन के दौरान हुआ और इसमें हेलीकॉप्टर के 3 क्रू मेंबर्स की जान चली गई। हेलीकॉप्टर एक खुली ज़मीन पर गिर गया और आग लग गई। अथॉरिटीज़ ने क्रैश की वजह जांचने के लिए इंक्वायरी शुरू कर दी है। ये हादसा एक और सिमिलर क्रैश के बाद हुआ था जो सितंबर 2024 में हुआ था, जब 3 आईसीजी क्रू मेंबर्स अपने इवैक्यूएशन मिशन पर थे और उनकी जान चली गई थी। Why Media Group? The fastest growing media group in North America.